अस्सलाम वालेकुम जी, ये जो आपको वीडियो में पौधे नजर आ रहे हैं ये व्हाइट बर्ड ऑफ पैराडाइज के प्लांट हैं। इनको उर्दू में परिंदे की शक्ल वाला पौधा भी कहते हैं। ये खूबसूरत और शानदार आराइशी पौधा है जिसे ज्यादातर घरों, दफातर और लाउन में लगाया जाता है। इस पौधे की सबसे बड़ी खास बात, इस पौधे के फूल बिल्कुल परिंदे की तरह दिखाई देते हैं। यही वजह है कि इस पौधे को बर्ड ऑफ पैराडाइज कहा जाता है। और इसके पत्ते केले के पत्तों से मिलते जुलते होते हैं जो चमकदार होते हैं और ट्रॉपिकल लुक देते हैं। तो बर्ड ऑफ पैराडाइज वाहिद वो पौधा है जिसको आप अपने इंडोर और आउटडोर दोनों जगह ग्रो करवा सकते हैं।